इज्जत तो खुदा के हाथ में है, खुदा जिसे चाहे दे। अब खुदा वो है कि खुदा अगर चाहे किसी को अता करना, हदीस है, और पूरी दुनिया उसे हासिल न करने दे, मगर खुदा फिर भी उसे अता करता है। और अगर पूरी दुनिया किसी को कुछ देना चाहे और खुदा ना चाहे तो कोई कुछ नहीं दे सकता। इज्जत